कहीं आपको खांसी तो नहीं हुआ और कहीं आप इस सिरप को तो नहीं ले रहे, या फिर अगर लेने वाले हो तो थोड़ा रुक जाओ। ये सिरप इतना ज्यादा खतरनाक है और इस सिरप में इतना ज्यादा टॉक्सिक केमिकल डाले गए हैं कि इस सिरप की वजह से राजस्थान में 2 बच्चों की मौत हो गई है और साथ ही बहुत सारे बच्चे गंभीर रूप से बीमार है और तो और एक डॉक्टर भी बीमार है। इस सिरप का नाम है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड और इस सिरप को बनाने वाली कंपनी है केसेंस फार्मा। लेकिन ताजुब की बात यह है कि ये जो सिरप है ये राजस्थान के 40 डिस्ट्रिक्ट में क्वालिटी टेस्ट में फेल हो चुकी है, लेकिन फिर भी राजस्थान सरकार अपने सरकारी हॉस्पिटलों में बिंदास तरीके से चला रहा है। इस कंपनी की 150 से ज्यादा दवाएं हैं जो हर बीमारी के लिए बनाई गई है।